मैं इदा ही तुहानूं एक गल दसदा जिहड़ा मेरे नाल जो होया मैं वो चीज़ दसांगा मैनूं किसे दा नहीं पता। निंजा जस्सी गिल प्रभ गिल बब्बल राय ज्योति नूरा टी सीरीज़ के नाम से झूठ मार के मैनूं बॉन्ड कर लिया उन्होंने। एक मैं तुहानूं दसदा एक बहुत ही पंजाब के नामवर राइटर ने वॉइस ऑफ पंजाब की गल है जो मैं वॉइस ऑफ पंजाब से सी मैनूं हरण की ऑफर देती से उन्होंने। ये पता की सीगा उस वेले सतिंदर सरताज तो मैनू कहिंदा वी तेरा लख रुपया लगेगा। उस वेले लख रुपया मैं व्याज ते चक के उस बंदे नूं दित्ता। सारा दिन निकल गया 3 बजे अगला दिन चढ़ गया रात में 3 बजे मेरी वारी आई। जो 3 बजे आई तो इदा जाओ दफ्तर साहब आए तो नाल उन्होंने कंपनी के मालक से अंदर बैठे मैनू बुलाया। मैनू टेंशन पै गई कि मेरे कोई पैसा नहीं सी तो मैं अपनी सिस्टर नूं रात नूं उन्हें कहा कि भैन भी मैनू पैसे चाहिए मैं जाना दिल्ली। उन्हें मेरे फादर साहब के जेब च देखे तो 150 रुपया से कह भी रही भी तू वापस किदा आना। मैं कहा मैनू जान दे आ मैं जाना आपे। रोटियां उन्हें परौंठे मैनू पका के देते मैं चले गया दिल्ली पहुँच गया। तो मैनू कहिंदे इदां कर तू अगे नूं आ जा होर। मैनू मेरे ख्याल 4-5 किलोमीटर मैं भज के गया उस बंदे को। तो इदा ही वो गड्डी च बैठे रहे तो मैं इदा बाहर खड़ा उन्होंने मैनू पानी तक नहीं पुछया। तो मैं कहा सर जी सत श्री अकाल जी है ना। मैनू कहिंदे इदा कर सवेरे ऑफिस पहुँच उत्थे। तो मैनू भी वो सिंगर ने मिलाया से उन्होंने। तो मैनू जो सवेर नू मालक आए मैनू कहिंदे भी हाँ जी वो राजीव कित्थे आ। वो बहुत ही ज़्यादा वो मैनू रवा भी दिंदी आ। तो बस अज सबब नहीं मिलिया वो चीज़। मौला वे दस तेरा बंदे नाल की रौला। मौला वे दस तेरा बंदे नाल की रौला। हो मौला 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 सत श्री अकाल जी। मैं थोड़ा अपना सत्ती। सत श्री अकाल जी। मैं थोड़ी अपनी नैंसी गरेवाल। तो पेश है प्रोग्राम गल्लां चो गल। तो गल्लां चो गल दे विच अज नैंसी जी मेरे नाल बैठे ने। की खास है अज? खास तो कुछ नहीं। मैं क्या तुसी हर प्रोग्राम दे विच मैनूं यही एक शिकायत कर दे हो कि नैंसी तू इन्नी दूर जाके बैठी है। तू इन्नी दूर जाके बैठी हूँ। मैं क्या मैं नेड़े आके बैठ जा। क्या बात है अज। मतलब कि तुसी अपने जिहड़े ध्यान रखिया मेरा भी मतलब कि है ना ਅੱਜ ਐਪੀਸੋਡ ਮਨ ਲੱਗਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਨਿਕਲੂਗਾ। ਰੱਖਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਬਈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੱਦ ਹੋ ਗਈ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਡਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖੂੰਗੀ ਤਾਂ ਹੀ ਲੰਬੀ ਚੱਲੂੰਗੀ। ਚਲੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਤੇ ਗੱਲਾਂ 'ਚੋਂ ਗੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਕੀ ਵਿਸ਼ਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋ? ਕਾਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਇਹ ਹੁਣ ਹਰ ਵਾਰ ਮੈਂ ਹੀ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂ। ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੋਅ ਵੀ ਹੈ ਨਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਨਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਰੋ। ਇਸ ਵਾਰ ਵਿਸ਼ਾ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋਗੇ, ਇਸ ਵਾਰ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋਗੇ। ਚਲੋ ਵਿਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸਿੱਧਾ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਅੱਜ ਕਿ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਵਿਸ਼ੇ ਪਰ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸਪੈਸ਼ਲ ਮਹਿਮਾਨ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆਪਣੇ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਕਰਾਓ ਜ਼ਰਾ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ। ਕੌਣ? ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਐਸੇ ਆਰਟਿਸਟ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਨਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਰਿਐਲਿਟੀ ਸ਼ੋਜ਼ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ, ਪਹਿਚਾਣ ਬਣਾਈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਾਣੇ ਆਏ, ਗਾਣਿਆਂ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਜਿੱਤਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਈਵ ਸ਼ੋਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਟਰੈਕਟ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਆਏ ਹੈ ਨਾ। ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਕੁਛ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸੀਆਂ ਬੀਤ ਜਾਂਦੀਆਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਰਾਜ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿਣ ਦਾ ਜਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਹੈ ਨਾ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਾਣੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਗਾਣੇ ਹਰ ਕਿਤੇ ਮੂੰਹ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਨੇ ਹੈ ਨਾ, ਪਰ ਕਈ ਵਾਰ ਜਿਹਦਾ ਫੇਸ ਹੈਗਾ ਉਹ ਉਦੋਂ ਹੀ ਸਾਹਮਣੇ ਮਤਲਬ ਜਦੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦਾ ਉਦੋਂ ਯਾਦ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਆਹ ਗਾਣਾ ਅਤੇ ਆਹ ਇਨਸਾਨ। ਅਤੇ ਐਸੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੁਰੀਲੇ ਫਨਕਾਰ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਵਰਗੇ, ਵੌਇਸ ਆਫ ਪੰਜਾਬ ਵਰਗੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸ਼ੋਜ਼ ਰਿਐਲਿਟੀ ਕੀਤੇ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਅਵਾਰਡਸ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤੇ। ਬਲਕਿ ਵੌਇਸ ਆਫ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ PTC ਦਾ ਸ਼ੋਅ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ 3rd runner-up ਵੀ ਰਹੇ ਹੋ। ਅੱਛਾ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਗਾਣੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਏ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਆਪਾਂ ਸਿੱਧਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਹੀ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਆਪਣੀ ਆਡੀਅੰਸ ਦੇ ਨਾਲ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜਾਨਹੀਰ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੁਰੇਲੇ ਫਨਕਾਰ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਭਾਅ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਰੱਬ ਵਰਗੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ, ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ, ਇੰਨੇ ਮੇਰੇ ਗਾਣੇ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਅੱਜ ਤੱਕ, ਔਰ ਮੌਲਾ ਗਾਣਾ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਜਿਸ ਗਾਣੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਅੱਜ ਵੀ ਰੋਟੀ ਆਪਣੀ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ, ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਚੈਨਲ ਸਤਰੰਗ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਰੋਤਿਆਂ ਦੇ ਰੂਬਰੂ ਕੀਤਾ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਨਿਕਰੀ ਭਾਅ ਜੀ ਲਾਈਫ? ਲਾਈਫ ਵਧੀਆ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਮਾਲਕ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਆ, ਦੋ ਵਕਤ ਦੀ ਰੋਟੀ ਮਿਲ ਰਹੀ ਆ, ਚੱਲੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕੰਮ।
मैं थोड़े नाम नू लेके बहुत ज्यादा क्यूरियस हाँ कि ये जान हीर नाम कितना किदा आइडिया की सीगा, मतलब तुहानू कुड़ियां वाला नहीं सुन के लगता जान ते हीर बेसिकली कुड़ियां दा हुंदा है ना? इस नाँ दे ना कईयां नू फायदे भी होए ते कईयां नू नुकसान भी होए। कई बार मुंडे लिख देंदे ना हुण उन्हां मेरा नाम लिखिया हुंदा जान हीर, वो सही मैंने जो मेरा ही नाम हुंदा वा लिखिया ना मैनू जानदे हुंदे आ, जिहदा भाजी दी गल ला लो तुसीं जी, जे मान लो घर ने देख लिया जान हीर कि गल कर रहा मेरे कई फायदे भी हुए इस नाम के, कई नुकसान भी। पर आइडिया मेरी वाइफ का सगा, मेरा जो असल नाँ है वह है दलजीत सिंह लाली, मेरा निकनेम जे फादर साहब ने रखा ही, तो निकनेम लाली मैनू ज़्यादा बुलाते थे जान हीर। मैं खुद मतलब कि भाजी ने हुण रखे, मैं पहला इत्थे गल विच कट के दसदा कि लाली ना तो पहला भाजी ने बहुत सारे मतलब कि जिहड़े गाने बहुत सारिया एल्बम्स दित्तियां है ना, बहुत सारे हिट दित्तियां, पर नाम बदलिया क्यों बाद दे विच ए नहीं मतलब समझ आया? दरअसल इहदे विच वी राज हैगा जी, एक जिहड़ा लाली ना है ना वो यूके दे विच बहुत फेमस है जी, मेरे 10-12 एल्बम्स जिहड़े सी यूके दे विच चले, गाने बड़े हिट गए। तो 2002 दी गल आ, हिप हॉप स्टाइल भंगड़ा स्टाइल उधर बड़ा गाया मैं, तो वो सोंग्स भी हिट हुए इधर इंडिया दे विच, HM कंपनी सारे गामा ने लॉन्च किए, होर कंपनियां ने भी किए, मूवी बॉक्स ने भी किए गाने, फिर अपाची इंडियन नाल भी मेरा सोंग होया, उन्हां नाल भी गाना मैं किया, तो पर वो यूज़ कर गए बंदे मतलब कि वह किदा। वैसे तो अक्सर आप देखते हैं कि जिमें है ना नैन्सी, अक्सर आपको देखने को मिलता किन्नी आप इंटरव्यूज भी करते हैं, उन्होंने भी बहुत सारे ऐसे उदाहरण होंगे ने कि जो पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री के बहुत सारे नाम इस करके सामने नहीं आ पाते क्योंकि उन्होंने यूज़ ज़्यादा किया जाता है। सही गल है ना, अपना कह के उन्होंने बहुत ज़्यादा अपना अपना कर करके बहुत ज़्यादा है ना। दरअसल चक्कर यह होंगे जी, जो कोई है ना आर्टिस्ट नवा हों, मैं उदो नवा सी, मैनू इस लाइन का नहीं इन्ना पता सी, ज़्यादा जनून ये सी कि यार गाना हो रहा गाना कर दो बस, तो उन्होंने भी इस चीज़ का फायदा उठाया कि मुंडा नवा वा, तो गाने किए 10-12 एल्बम्स गाने किए मेरे उन्होंने, तो मैनू 20,000 रुपया दिता सारा। बेसिकली आप जब नवे नवे आए होंगे सानू क्रेजी अलग होंगे, इन्ना होंगे इन्ना ही काफ़ी लगता कि चलो सामने आ गए कैमरे के सामने आ गए है ना। तो मैं सुने तुसी वॉइस ऑफ पंजाब रियलिटी शोज़ भी काफ़ी किए। हाँ जी, मैं रियलिटी शोज़ आवाज़ पंजाब दी लैजेंड, करम युद्ध, फिर वॉइस ऑफ पंजाब, तो ये काफ़ी उस टाइम तो न्यूज़ जी आई सी भी उत्थे भी थोड़े नाल पक्षपात किया गया सीगा। देखो जी, हुण पक्षपात एक हुंदा ना जदों हुण सानू उस चीज़ का तो पता नहीं कि क्यों इदा होया जां किदां सी जां किस्मत लगा लो इस चीज़ च, क्योंकि उहदे विच ये सीगा कि जदों असी उन्हां रियलिटी शोज़ दे विच गा के घर वापस आउंदे सी जां लोकां नाल मिलदे सी, तो लोगों के व्यूज़ जो मिलते से ना सानू कि लोग जो कहते यार आ बंदा बनेगा, एक उम्मीद होंगी है, जिदा मान लो असं भी हूँ रियलिटी शोज़ देखते हैं, सानू भी कोई सिंगर चंगा लगेगा असं कहेंगे ये बनना चाहिए यही बनता वा जी। जे मैं गलबात करदा इतने सॉरी गल कटदा कि वॉइस ऑफ पंजाब मेरा ख्याल ये 2008 या 9 की गल है ना, जो तुम मतलब कि वॉइस ऑफ पंजाब गए उस मैं गया जी 10 विच जी, उस टाइम तो वैसे भी नहीं सी है ना क्योंकि सोशल मीडिया तो हुंदा नहीं सीगा, सोशल मीडिया नहीं तो वोटिंग जी उस टाइम टीवी चैनल्स ही होंदे सीगे ते प्रोग्राम जिहड़े होंदे सीगे इन्हां दा वक्खरा ही क्रेज़ हुंदा सीगा, जिहदे करके बहुत सारे लोग जुड़ जांदे सी, दिलों जुड़ जांदे सी। दरअसल ये ना कि जदों मैं फस्ट आवाज़ पंजाब दी कीता सी जां लैजेंड दूसरा करम युद्ध कीता सी, इहदे विच वोटिंग सिस्टम नहीं सीगा। अच्छा जी, MH1 दे वोटिंग सिस्टम है नहीं सी, पर ये सी कि उत्थों मेरा नाम बहुत बनिया, अवार्ड जितया मैं अपने सुरताज अवार्ड मिलया, मैनू शेर मियाँ आज़ाद खान साहब ने दिता अवार्ड, तो उस अवार्ड ने जान हीर एक नेम देता कि हाँ कोई बंदा हैगा, तो उस तो बाद फिर जो वॉइस ऑफ पंजाब च गया उहदे विच वोटिंग सिस्टम सी। अच्छा, तो जदों TRP निकलती सी पता लगता सी इन्नी ज़्यादा वोटिंग हुई सी मैनू कि हुण जे असी दसन लग पे कहना कि खरे बंदा आप कह रहा जां, पर लोगों के व्यूज से जो भी सीगा एक बंदे नूं पता लग जाता कि हाँ कितने क वो चल रहा वा, इन्नी वोटिंग होने तो बाद भी जदों वो चीज़ ना निकल के आवे फिर वो मज़ा नहीं आता। पर मैं कहना कि जो रब ने किया चंगे लिए किया, जो चंगे लिए होंदा जो भी रब करता चंगे लिए होंदा। उस चीज़ के रीज़न की बने, मतलब कि मैं चाहना कि खुल के साडे दर्शकों ने जरूर दसो कि उस चीज़ के रीज़न की बने, की पक्षपात होया, क्योंकि आम अक्सर यह देखा जाता कि जिन्हें भी सिंगर्स होंगे ने जिहड़े रियलिटी शोज़ के जाते हैं, पर रियलिटी शोज़ के जाके उत्थे फेम जदों तक शो ऑन TV होंदा
है ना, उदों तक उन्हें TRP भी मिलती है, उदों तक खुद हाईलाइट भी रखते हैं, उस तो बाद बंदा कितने उपर जाना चाहिए बट वो बंदा डाउन आता जाता, वह नाम डाउन आता जाता। डाउन देखो जी इदा स मैं अपनी गल करदा किसी की, चलो कि जो असी झल्या ज है ना हंडाया वा, क्योंकि वो शोज़ करन तो बाद एक नेम तो बन गया सी, पर वो नेम नू उत्थों तक कायम रखना बहुत मुश्किल हो गया सी, क्योंकि असी कड़ी कोई अमीर सीगे जां साढ़े कोई जायदाद सीगी जिहड़ी वेच के असी पैसा ला दईए जां गड्डियां ले लैंदे जां कुछ भी आ। उस तों बाद इह सीगा कि उस रियलिटी शोज़ च जदों चलो मैं नहीं बनिया ठीक है, पर मेरा एक मन सी वी मैं भी बनना सी, ते पर नहीं बने सी, पर मैं एक उत्थे कसम खाधी सी कि जिहड़े विनर ये निकले ना इन्हां तों पहले एल्बम कढ़नी, जे एल्बम ना निकली तो आपां गाउणा नहीं, पर वो चीज़ आपां पूरी की। तो अमरीक सिंह वरैज भाजी उन्होंने मेरा साथ दिता, राणे भाजी ने मेरा साथ दिता, तो वो एल्बम मौला जिहड़ी तैयार की असी वो एल्बम साड़ी सिरे चढ़ी और हिट गई एल्बम जी। क्या बात है, तुसी मौला ते आ गए ते मौला बहुत एक वधिया एल्बम ते गाना जेड़ा मैं पहला भी जिवें इंट्रो दे विच भी अपने सी मैं भी यही कहन लगी सी कि क्यों ना मौला गाना सुनया जाए इत्थे। हां जिवें तुहाडे करियर दी शुरुआत जिहड़ी मौला गाने दे नाल होई है ना, ते उस तों बाद मैं कहना इंटरव्यू दे विच भी पहला मौला गाना। हां जी मैं सुनाउना तुहानूं उहदे दो बोल। कोई मेला विच कोई कुलियां विच कोई सेजा ते कोई जुलियां विच कोई जित्ता ते कोई हारां विच कोई पैदल ही कोई कारां विच कोई करदा करदा मरदा ए कोई करदा नहीं पर सरदा ए कोई शाहूकार कोई कर्जदार कोई लब्बे यार कोई छड़े यार कोई रोंदा ए कोई हसदा ए कोई उजड़दा ए कोई वसदा ए। ए कैसी दुनिया तेरी ए कैसी दुनिया तेरी ए क्यों बनया फिरे अनपोला मौला वे दस तेरा बंदे नाल की रौला मौला वे दस तेरा बंदे नाल की रौला हो मौला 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 ओ। क्या बात भाई, बहुत वधिया बहुत खूबसूरत गाना, ते मतलब कि पुरानियां यादां जिहड़ियां उह ताज़ा हो जांदियां ने इस गाने नूं सुण के। आम अक्सर की हुंदा भाई जिहड़े भी रियलिटी शोज़ दे विच सिंगर्स जांदे ने है ना, आपां सारे जाणदे हां कि जिहड़े घरों पिछों मतलब कि थोड़े जे ठीक ठाक ही होंदे हैं बेसिकली, उन्हां कोल आप दे कोल इन्ना नहीं हुंदी हैगी दायरा नहीं हुंदा हैगा कि वह अपने गाने कढ़ सकण एल्बम्स कढ़ सकण, ते फिर किद्दां मतलब कि बनिया सारा कुछ हुण इन्ना पैसा इकट्ठा करना, किसी नाल बॉन्ड सीगे जां मतलब कि कौन लगा रहा सी पैसा सारा? देखो जी मेरे जिदा मैं पहला दस्सिया कि फस्ट एल्बम सी अमरीक सिंह वड़ैच भाजी, उन्होंने इहदे विच मेरा बड़ा साथ किया, बड़ी हैल्प की मेरी, राणा भाजी ने हैल्प की, राणा माधो चंडिया उन्हों का मैं फैन भी हाँ, तो मेरे ब्रदर भी आ, तो मेरे हुण नवे गाने जिहड़े आ रहे एक बार फिर यही जोड़ी दोबारा आ रही है मार्केट दे विच, और वह भी मैं तुहानू एक दो बोल सुना के जावांगा, तो होर सज्जन मित्र प्रिंस फिर बलवीर भाजी तो ये सारे जिन्हें भी हैगे लोग मेरे ना प्यार इन्हों का जुड़े रहे, तो बस इदा ही हौली हौली काम करते गए। तो पर कंपनियां ना मैं एक दो जो फस्ट एल्बम मेरी हुई सी तो एक मैनू किसी बंदे ने झूठ मार के बॉन्ड कर लिया, और इस एल्बम इन्ना एल्बम हिट होने तो बाद उस बंदे ने मेरा एल्बम नहीं किया, कोई गाना नहीं किया। मैं जरूर चाहना कि जरूर यह जी बॉन्ड वाली गाल हैगी है कि क्यों इन्ना गैप पै गया, जो मतलब कि कई बार यही रीज़न बन जाते हैं कि एक आर्टिस्ट खुल के ऑडियंस सामने आ नहीं पाता है। मैं कभी देखो जी पता कि मैं ज़्यादा ना सोशल मीडिया पर नहीं रहा, मैनू वो शौक नहीं है इस चीज़ का कि है ना, पर कहते जमाने के नाल चलना पैना, तो हूँ चीज़ शुरू कर दिती है कि चलीए फिर। तो जदों मैनू बॉन्ड मैं मेरा फस्ट एल्बम होया सी उदों मैनू बॉन्ड कर लिया, झूठ मार के मैनू बॉन्ड किया गया, तो वी टी सीरीज़ के नाम से झूठ मार के मैनू बॉन्ड कर लिया, तो मैं उदों फस गया, उदों नवा आर्टिस्ट सीगा मैं, तो काफ़ी पैसे भी मेरे खराब हो गए। फिर मेरा जे वो उस वेले वो मेरे एल्बम होर करते तो जिदा मौला एल्बम हिट सी उस वेले बहुत कुछ हो सकता है, पर वो मेरे टाइम खराब होया, फिर होर बंदे मैनू टकरे उन्होंने भी, उस तो बाद फिर एक बंदे ने बॉन्ड होए उन्हें भी इदा ही मेरा टाइम बहुत खराब किया, वजह नाल जिहड़ा टाइम सी बड़ा खराब होया, नहीं तो शायद होर कुछ भी हुंदा। थोड़ियां गल्लां सुन के पता लगता है कि बहुत सारे धक्के खाधे हुए इस लाइन दे विच आ गए ना। देखो जी पता की है ये लाइन ही है ना अपनी जिहड़ी इंडस्ट्री हैगी ना,
इस तुहानू पैर पैर ते इदां दीआं ठोकरां मिलणगीआं। जे ते तुसीं जर गए झल गए ते तुसीं कम कर सकदे, जे तुसीं डोल गए ते फिर अज खत्म नहीं ते कल खत्म। एक सर जिवें तुसीं बॉन्ड वाली गल कीती, मोस्टली साडे कोल जिहड़े सैलीब्रिटीज भी आंदे ने, आ बॉन्ड वाली गल हर एक सैलीब्रिटी तो सानूं सुनन नूं मिलदी है। ते हुण इदां भी नहीं हैगा कि सिंगर्स इत्थे ही रुक गए, होर भी अपकमिंग सिंगर्स होणगे, इह चीज़ उहनां नाल भी होऊगी। तुसीं की सजेस्ट करदे हो कि इह चीज़ ठीक है, करियर लई पॉजिटिव है, नैगेटिव है, तुहाडा की राय है? देखो चीज़ इह सही भी हैगी आ। कोई हुण मान लो जे कोई हुण मैं इन्ने गाने कीते सी, पर उस वेले मैं चलो मेरी सज्जना मित्रा ने हैल्प भी की, असी फिर भी एल्बम एडा वड्डा बनाया, तो कोई बंदा मैनू अज तक नहीं मिलया, कोई चंगा प्रोड्यूसर जा चंगा कोई कंपनी वाला मैनू नहीं मिलया अज तक, भी जिन्हें इस बंदे नू क्या हो कि आ यार तू आ जा असी कर दें सब कुछ। तो जे एक दो बंदे मैनू मिले सी, पर वो यूज़ करने वाले मिले, उन्होंने एक मैं तुहानू दसदा एक बहुत ही पंजाब दे नामवर राइटर ने, वॉइस ऑफ पंजाब की गल है, जो मैं वॉइस ऑफ पंजाब च सी मैनू हरण की ऑफर देती सी उन्होंने। अच्छा ग्रैंड फनाले सी उदो, मैनू अज भी याद आ। तो मैं कपूरथला RCF दे विच वोटिंग करा रहे थे, उदो वोटिंग सिस्टम सीगा उदे विच बड़ी वोटिंग, उदो मैनू बड़ा चा सी कि वोटिंग दे विच मैं जित जाना वा। तो इन्ना नहीं पता सी सब कपला चलता, यह दुनिया रंग बिरंगी ना भैड़ी ना चंगी, तो असी अपनी मेहनत पूरी की। फिर मैनू एक ऐसा पंजाब का नामवर राइटर ने वह, तो मैं बड़ी इज्जत करता उन्हां दी अज भी, तो मैं कभी गल दसी नहीं पर मैं नाम नहीं लवांगा। तो उन्होंने मैनू बुलाया एक दो उन्हां नाल कंपनी वाले सीगे बाहरों कनेडा तो, उन्होंने मैनू कहा कि जानीर तू हर जा ते तू दस तेनू की चाहिए। जो मैनू उन्होंने इन्नी गल की तो मैं कहा भी भाजी भी जानीर का जमीर नहीं विक सकता कभी, भी मरदे मर जाएंगे चाहे गरीब हाँ, पर इदा नहीं भी मैं जितने लिए ही आया वा, हर जमा तक्का हो जाए जो मर्जी हो जाए वो मैं जर लाँगा, पर जे तुहानू लगता वा मैं इन्ना ही तुहानू प्यारा लगता तो जे जित गया तो खरीद लियो तुहाडे को पैसा वा, जे हर गया तो तुहाडा वा। तो यह जो थोड़े नाल इन्हां ने सौदेबाजी करन दी, आपां एक वर्ड आपां जे गलत नहीं है तां करन दी कोशिश की, ये चीज़ थोनू पता है तुसी कैमरा अगे ऑडियंस अगे रिवील करना चाहोगे किनू जिताने लिए ये चीज़ की, या फिर की मोटिव सी उन्हां दा इस ऑफर दे पिछे? इहदे विच पता की सीगा, उस वेले सरतिंदर सरताज भाजी, मैं उन्हां दा बहुत फैन हाँ, और वो ऐसे एक शख्स ने जिन्हां ने पंजाब नू बहुत ही वधिया गायकी है ना लोकां मूहरे परोसी, और चंगे चंगे गाने उन्होंने आ असी भी सुनते हैं उन्होंने बिल्कुल। तो उदों सरतिंदर सरताज भाजी उदों इंडस्ट्री आए थे, मैंने हूँ सन नहीं याद, उदों उस वेले मैं आवाज़ पंजाब की 2008 दे विच सीगा, ते उदों ज्योति नूरा हुणी नवीं नवीं आई सी कुड़ियां, वो तो इकबाल माल जी कैनेडा तो आ, उन्हों का मैनू फोन आया सी, ते उन्होंने मैनू जो ना उधर शो सी ते मैनू उन्होंने कहा भी जानहीर तेनू बुलाना सी, भी सूफी उदो मेरा सूफी च नाँ सी काफ़ी, तो उन्होंने जो फोन किया तो उदो मैं चैनल ना बाउंड सी क्योंकि उन्नी देर उन्हों का शो नहीं छड़ सकते ना असी, तो फिर मैं उन्होंने कहा मैं भी सर जी भी तुम्हें मैनू फोन किया, मैं इन्ना ही बड़ा वो किस्मत लगा लो जो मेरा टाइम नहीं सी, तो मौका खुंझ गया। उस तो बाद उन्होंने मैं दोबारा फिर फोन किया, फिर जो दूसरी बारी मैं जी गल दसी तो मैं टी सीरीज़ के नाँ पर उस बंद ने बाउंड किया हुआ सी, पर मैं दस नहीं सकता ही उन्होंने। तो उस वेले इकबाल माल जी ने सरताज तो पहले जानहीर नूं फोन किया सी शो लई, फिर उस तो बाद सरतिंदर सरताज दे शो उन्होंने बाहर लगवाए सी। जिवें हुण तुसीं दस्या कि यूके दे विच तुहाडी बहुत सारियां एल्बम्स ना रिलीज़ होईयां, ते एल्बम जिवें आपां गल्लबात पहलां वी कीती कि बहुत सारे लैंबर हुसैनपुरी जी दे नाल जां होर बहुत वड्डे नामां दे नाल तुहाडा जिहड़े गाने रिलीज़ किए गए उत्थे, ते उस चीज़ का फायदा भी चक्या गया, ते खुद जाण दा बाहर मौका हाले तक मिलिया या नहीं? जे मौका मिल जांदा तो फिर शायद कुछ होर ही रंग होंगे, तो यह भी एक कोई हो गई सी मेरे नाल कोई इदां दे बंदे ही टक्कर गया, वो चीज़ मैं दसनी नहीं चाहता, तो वह बहुत ही ज़्यादा वो मैनू रवा भी दिंदी आ, तो बस अज सबब नहीं मिलिया वो चीज़ का। मैं देख सकता भाजी कि थोड़े जिहड़े इस टाइम अखां दे विच इमोशन या दिल जिदा भरिया होया है ना, तो मैं जरूर पर यह चाहना क्योंकि बहुत सारी ऑडियंस जी थानू देख रही हैगी है ना, उन्होंने बहुत सारे नवे ऐसे आर्टिस्ट होंगे ने जिन्होंने इस स्टार्टअप लेना बेसिकली है ना, तो थोड़ा जोड़ा पिछला स्ट्रगल टाइम निकलिया तो वह बहुत कुछ सीख्या होगा, तो मैं उम्मीद करता कि जोड़े बंदे देखते होे थोड़िया गलों तो सीखे है ना, तो मैं जरूर चाहना कि ऐसा कुछ एक्सपीरियंस जोड़ा थोड़े
ਕਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਐਸੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਵੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ। ਅਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਨਾ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਲਕ ਨੇ ਤਾਂ ਪੈਸਾ ਲਗਾਉਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਾਰ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਥੱਲੇ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹ ਥੱਲਲੀ ਗੱਲ ਕਲਾਕਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਮਾਲਕ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹਦੀ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਜਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕੁਛ ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਨਾ ਸਿੱਧੀ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਇਹ ਚੱਕਰ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਉੱਥੋਂ ਵੀ ਕਲਾਕਾਰ ਮਰ ਜਾਂਦਾ ਵਿਚਾਰਾ। ਮੈਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੋ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਦੱਸਾਂਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੱਕ ਮਸ਼ਹੂਰ ਸਿੰਗਰ ਆ, ਮੈਂ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲਵਾਂਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇਗਾ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜੀ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ 2003-04 ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ, ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀ। ਅਤੇ ਉਸ ਸਿੰਗਰ ਨੇ ਨਾ ਇੱਕ ਮੈਨੇਜਰ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਮੈਨੇਜਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਕੰਪਨੀ ਸੀ ਦਿੱਲੀ ਦੀ, ਅਤੇ ਵਰਲਡ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨ ਲਓ ਵਰਲਡ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਆ ਜਾਵਦ ਅਖਤਰ ਸਾਹਿਬ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਸੀ, ਕੋਈ ਕੰਪਨੀ ਲਾਂਚ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਸੀ ਪੂਰੇ ਵਰਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਜਿੱਦਾਂ ਬਾਹਰੋਂ ਵੀ, ਇੱਧਰੋਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚੋਂ ਵੀ, ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ। ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ 12-13 ਮੁੰਡੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸਿਲੈਕਟ ਕੀਤੇ ਸੀ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸੀ ਇੱਕ। ਜਾਵਦ ਅਖਤਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰਨੇ ਸੀਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕੰਪਨੀ ਇੱਕ ਲਾਂਚ ਕਰਵਾਉਣੀ ਸੀਗੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਕੋਈ ਕੰਪਨੀ ਖੁੱਲ੍ਹ ਰਹੀ ਸੀ ਆਪਣੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਮੈਨੇਜਰ ਇੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਨਾ, ਇੱਕ ਸਿੰਗਰ ਬਹੁਤ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਆ, ਉਹਦੇ ਗਾਣੇ ਬੜੇ ਹਿੱਟ ਹੋਏ, ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾਤਾ ਕਿ ਜਾਨਹੀਰ ਤੂੰ ਕਰ ਲਾ। ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਤੇਰਾ 100,000 ਰੁਪਇਆ ਲੱਗੂਗਾ। ਉਸ ਵੇਲੇ 100,000 ਰੁਪਇਆ ਮੈਂ ਵਿਆਜ 'ਤੇ ਚੱਕ ਕੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਦਿੱਲੀ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ। ਜਦੋਂ ਦਿੱਲੀ ਗਿਆ ਅਤੇ ਦਿੱਲੀ ਜਦੋਂ ਸਾਰੇ ਆਡੀਸ਼ਨ ਦੇ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਬਾਹਰ, ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਨਿਕਲ ਗਿਆ। 3 ਵਜੇ ਅਗਲਾ ਦਿਨ ਚੜ੍ਹ ਗਿਆ, ਰਾਤ ਨੂੰ 3 ਵਜੇ ਮੇਰੀ ਵਾਰੀ ਆਈ। ਜਦੋਂ 3 ਵਜੇ ਆਈ ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਜਾਵਦ ਅਖਤਰ ਸਾਹਿਬ ਆਏ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਮਾਲਕ ਸੀ ਅੰਦਰ ਬੈਠੇ, ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਣਾਓ ਕਿਆ ਸੁਣਾਤੇ ਹੋ। ਅਤੇ ਮੈਂ 1-2 ਚੀਜ਼ਾਂ ਸੁਣਾਈਆਂ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੋਕਲ ਚੰਗਾ ਲੱਗਾ, ਵੀ ਹਾਈ ਪਿੱਚ ਵੋਕਲ ਆ, ਵੀ ਵੋਕਲ ਵਧੀਆ ਬੰਦੇ ਦਾ। ਅਤੇ ਉਹ ਐਸਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਹੋਈ। ਇੱਕ ਮੈਂ ਰਾਤ ਦੇ 3 ਵਜੇ ਸੀਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਸੁਰ ਤੋਂ ਗਾਉਣ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਨਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਇਹ ਕੈਸਾ ਬੰਦਾ, ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਤੂੰ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਦੇਰ ਦਾ ਆਇਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਸਵੇਰ ਦਾ ਬੈਠਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪਾਵਰ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਵਾ ਕਿ ਇਹ ਰਾਤ ਨੂੰ 3 ਵਜੇ ਵੀ ਉੱਪਰੋਂ ਗਾ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਉੱਪਰਲੇ ਸਕੇਲ 'ਤੇ ਹੀ ਗਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਇਆ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਇਹ ਬੰਦੇ ਦੇ ਗਾਣੇ ਕਰੋ। ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੋਕ ਲਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਗਾਣੇ ਕਰਾਂਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਰੁਕ ਜਾਓ। ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਬੁਲਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਜਦੋਂ, ਅਤੇ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਗਿਆ ਮੈਂ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ 6 ਗਾਣੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀਆਂ ਡੰਮੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, 6 ਗਾਣਿਆਂ ਦਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਸਟਾਰਟ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਕਿ ਮੇਰੇ ਚਲੋ ਹੈ ਨਾ ਵੀ ਆਇਆ, ਮਿਹਨਤ ਪੱਲੇ ਪੈ ਗਈ। ਅਤੇ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 7-8 ਦਿਨ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਰਿਹਾ ਦਿੱਲੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਸੀ ਨਾ, ਕੰਪਨੀ ਨੇ ਸਾਰਾ ਪੈਸਾ ਕੰਪਨੀ ਲਗਾ ਰਹੀ ਸੀ, ਫ੍ਰੀ 'ਚ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਰਹਿਣਾ ਸੀਗਾ, ਜਦਕਿ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਹੋਟਲ 'ਚ ਰਹਿਣ ਦੇ 40-45 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਮੈਂ 8-9 ਦਿਨ ਦਾ ਖਰਚਿਆ। ਮਤਲਬ ਕਿ ਕੰਪਨੀ ਪੈਸੇ ਲਾ ਰਹੀ ਸੀ, ਪਰ ਉਹ ਬੰਦਾ ਵਿਚੋਲਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਚੋਲਾ ਮੈਨੂੰ ਅੱਧੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਅਤੇ 45,000 ਰੁਪਇਆ ਉਹਨੇ 8-9 ਦਿਨ ਦਾ ਮੇਰਾ ਉੱਥੋਂ ਲੈ ਲਿਆ, ਕਿ ਰਹਿਣ ਦਾ ਖਰਚਾ, ਖਾਣ ਦਾ, ਵੀ ਭਾਅ ਜੀ ਇੱਧਰ ਦੇਣੇ ਪੈਣੇ ਆ, ਇੱਦਾਂ ਇੱਦਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਸੀ ਵੀ ਚਲੋ ਮੇਰੇ, ਮੈਂ ਸਿਲੈਕਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਐਡੇ ਵੱਡੇ ਰਾਈਟਰ ਨੇ ਹੈ ਨਾ, ਵੀ ਇੰਨਾ ਨਾਮ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਾਣੇ ਆ ਉਹ, ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕਰੀਅਰ ਬਣ ਰਿਹਾ ਵੀ ਬਣ ਜਾਏਗਾ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉਹ ਦੇਤੇ, ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਕਰਕੇ ਦਿੱਤੇ, ਬੜੇ ਔਖੇ ਹੋ ਕੇ ਮੈਂ ਦਿੱਤੇ, ਔਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਚਾਚੀ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤੇ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਸਬੈਂਡ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਸੀ, ਵਿਵਧਾ ਕੋਲੋਂ ਮੈਂ ਪੈਸੇ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਦਿੱਤੇ। ਮੈਂ ਬੜੀ ਉਦੋਂ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਸੀ, ਘਰ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਕੋਈ ਇੰਨੇ ਅਮੀਰ ਸੀ। ਉਹਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਬਣ ਜਾਏਗਾ, ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ, ਮੈਂ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਕਰਕੇ ਆ ਗਿਆ ਵਾਪਸ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਨਾ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਮਾਲਕ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਜਾਨ, ਉਦੋਂ ਲਾਲੀ ਨਾਂ ਸੀ ਮੇਰਾ, ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਲਾਲੀ ਤੂੰ ਦਿੱਲੀ ਪਹੁੰਚ, ਅਤੇ ਵੀ ਤੂੰ ਕੱਲ੍ਹ ਹੀ ਆ ਜਾ। ਮੈਨੂੰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਪੈ ਗਈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਸਿਸਟਰ ਨੂੰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭੈਣ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਪੈਸੇ ਚਾਹੀਦੇ, ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਦਿੱਲੀ। ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜੇਬ 'ਚ ਦੇਖੇ ਅਤੇ 150 ਰੁਪਇਆ ਸੀ, 150 'ਚੋਂ 100 ਮੈਂ ਲੈ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਕਹਿ ਵੀ ਰਹੀ ਵੀ ਤੂੰ ਵਾਪਸ ਕਿੱਦਾਂ ਆਉਣਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਜਾਣ ਦੇ, ਆ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਆਪੇ। ਰੋਟੀਆਂ ਉਹਨੇ ਪਰੌਂਠੇ ਮੈਨੂੰ ਪਕਾ ਕੇ ਦੇ ਦਿੱਤੇ, ਮੈਂ ਚਲੇ ਗਿਆ ਦਿੱਲੀ, ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ। ਉਦੋਂ 1 ਰੁਪਈਆ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਬੱਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਲ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਉੱਤਰ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਇੰਨੇ ਕੁ ਧੱਕੇ ਖਾਧੇ ਸੀ ਵੀ ਇੰਨਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ ਦਿੱਲੀ ਦਾ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਮੈਡੀਕਲ ਹਾਊਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਗਿਆ,
उस तो अगे एक कालिका माँ का मंदिर आता तो मैनू उत्थे बुला लिया उन्होंने कि तू इत्थे आ जा। मैं उत्थे रुकिया सवेर का, मैं तुरिया उत्थे शाम तक पहुँचा, मैं उत्थे खड़ा रहा। फिर जदों मालक आए तो वो थोड़ा जा अगे गड्डी लै गए, वो गड्डी जी मैं पैदल ही सी, तो मैनू कहिंदे इदां कर तू अगे नू आ जा होर। तो मैनू मेरे ख्याल चार पाँच किलोमीटर मैं भज के गया उस बंदे को, तो इदा ही वो गड्डी जी बैठे रहे, तो मैं इदा बाहर खड़ा। उन्होंने मैनू पानी तक नहीं पुछया, तो मैं कहा सर जी सत श्री अकाल जी है ना, मैनू कहिंदे इदां कर सवेरे ऑफिस पहुँच, उत्थे स्टूडियो पहुँच जा। तो बस इन्नी गल करके वो चले गया। मैं भी देखा कि भी मैनू रहन दा नहीं कितने मेरा है ना, कुछ नहीं उन्होंने किया। मैं फिर औखे सौखे चले गया स्टूडियो को। स्टूडियो सीगा अपने जूस वाली मार्केट के, अज भी उत्थे बोर्ड आ, उस बोर्ड के थले एक ड्यूटी लगी होंगी सी, तो मैं उत्थे रात कढ़ी अपनी, मेरे को जिहड़ियां परौंठे सी मैं वो खाधे, मेरे को पैसे सारे खत्म हो गए, सारे पैसे खत्म हो चुके, मेरे को उही पैसे सीगे। जदों मैं उत्थों चाह पीती तो सवेर नूं जदों स्टूडियो वाला जिहड़ा बंदा सीगा, उस बंदे दी मैं अज भी तारीफ करदा, उहनूं मैं अज भी सलाम करदा उस बंदे दा, उहने जदों देखिया ना मैं थले उत्थे मैं रात कढ़ी अपनी, वह मैनूं उपर लै के गया। उन्होंने मैनू दस्या सारा कि जानहीर भी उदो लाली ना सी, मैनू दस्या कि भी लाली कंपनी च पंगा पै गया कोई, भी वह बंदा फ्रॉड कर गया वा, सारे दे पैसे लैके चले गया। बेसिकली वो पंगे करके थानू कंपनी वालों उन्होंने तां बुलाया गया। हाँ जी हाँ जी, क्योंकि अच्छा। मैं कपूरथले का सी, वह बंदा जलंधर रहिंदा सी साडे। अच्छा जी। बेसिकली वो रोहतक का सी, ते मैनू भी वो सिंगर ने मिलाया सी उहनू, ते मैनू जदों सवेर नू मालक आए मैनू कहिंदे भी हाँ जी वो राजीव कित्थे आ, मैं कहा जी मैनू तो पता ही नहीं उहदा, ते मैनू कहिंदे भी तेरे तो पैसे तो नहीं लै उहने, मैं कहा जी मेरे तो 1,00,000 रुपया उन्होंने एडवांस लिया, ते 35 to 40,000 रुपया मेरा जिहड़ा होटल च लग गया। फिर उन्होंने दस्या कि वह होटल तो असी कहिंदे पैसे दे रहे सारे, वह होटलों के भी पैसे लै गया सारे को, जाने कि 10-15 मुंडे सी उहदे नाल लिआंदे, सारिआं दे पैसे लै के वह चले गया बंदा। जां होटल दे विच तुहाडे तों इलावा 10-12 सिंगर होर ठहरा, सारिआं दे पैसे लै के चले गया। तो मालक ने कोई गल नहीं की, वो बड़े गुस्से च सी, होना ही सी जिहदे पैसे खराब हो गए। मैनू टेंशन पै गई भी मैं ब्याज ते पैसे लाए सीगे, ते उत्तों मेरे गाने उन्होंने रिजैक्ट करते कि हुण किसे दा गाणा नहीं करना। 6 गाने बने बनाए मेरे उस स्टूडियो दे विच, जदों इदां दा मैनू पता लगा मैं खत्म वाला काम सी। तो उस स्टूडियो वाले की मैं अज भी तारीफ करदा, वह मैनू उन्हें इन्ना क प्यार उस बंदे नाल पै गया सी, वह मैनू अपने घर रख्या उन्हें रात। तो उन्हें फिर मैंने कहा कि भाजी तुहाडे यार इन्ने पैसे लग गए, चल मैं इन्नी हैल्प कर दूंगा, मैं कंपनी नूं नहीं दसदा, तुसीं 6 गाने लै जाओ। उन्हें मैनू ट्रैक दिते, फिर जिन्ना मैनू हौसला होया कि चल मेरे पैसे तो नहीं खराब होए। तो ये जिहड़े ना पिछले लोग आ इदां मारदे आ, कई कंपनियां हुण भी मैनू लॉकडाउन की गल आ, लॉकडाउन च मैनू कोई कंपनी सी उन्होंने मैं 6-7 महीने खराब किए। कई बार ना वो ये सोच लेंदे भी खरे बंदे दे विच एटीट्यूड आ, क्योंकि असीं ठोकरां बहुत खा लईआं। जे असीं अपनी कोई मंग किसी अगर रखते हैं ना कि यार सानू आह चीज़ चाहिए आ, तो वह अगला सोचता खरे ये ईगो आ, ये तां है ना सानू कह रहा भी ये ना कुछ बोले असी करना, जो असी कहने जो असी चाहने उ करे, अदरवाइज अपनी डिमांड कोई ना रखे, कोई ना रखे। तो भाजी गल्लां दा सिलसिला तो इसी तरह के नाल चलता रहेगा, मैं चाहना कि गल्लां दे नाल नाल जिहड़े गाने आ वो भी आप सुन लिए, क्योंकि जी ऑडियंस तुहानू देखती है, चाहण वाले जिहड़े भी देखते हैं वो चाहते हो कि इन्नी देर हो गई भाजी ना है ना गल्लां बातें करते हैं, तो आप गल्लां जरूर सुनीए, नाल गाने जरूर सुनीए। तो निभ जानी आ गाना बहुत ही सोहना सैड सोंग भाजी का, तो गाया हुआ मैनू परसनली बहुत पसंद है वह गाना, तो मैं चाहना कि वोदियाँ 2 लाइन जरूर हो जाने। हाँ जी। ना हुंदे वख यारा, ना रोंदी अख यारा, ना हुंदे वख यारा, ना रोंदी अख यारा, मेरियां वफावां बदले जे तू, मेरियां वफावां बदले जे तू, तोड़िया ना हुंदा ऐतबार मेरा, निभ जानिया सी तेरे नाल चंगियां, समझिया हुंदा चन्ना प्यार मेरा, निभ जानिया सी तेरे नाल चंगियां, समझिया हुंदा चन्ना प्यार मेरा, समझिया हुंदा चन्ना प्यार मेरा। क्या बात है जी, बहुत सोहना, बहुत सोहना गाना। तो भाजी मतलब कि जिमें हुण तकरीबन जिमें मौला कह लिए वह तो चलो सूफीजम एक टच आ गया है ना, उस तो बाद भी मैं जो आप सोशल मीडिया उपर देखते हैं तो इन्हां दे गाने जिहड़े हैगे वह सैड ने, जिंदगी इन्नी मतलब कि सैड जिमें तुसीं दस्सिया बहुत ठोकरां खाईआं है ना,
उस करके सैड ही टेस्ट पसंद है जो वैसे ही की चक्कर नहीं, नहीं। दरअसल मैं तुम्हें पहले ही दसा कि बड़े मैं बस 10-12 जो एल्बम मेरिया बीट सोंग ही चलिया हूँ भी किया। एक सियासत मूवी के मेरा मेन गाना आया सी राव बीट सी फिर नखरा जनानी का किया तो जोड़े हूँ असं कर रहे हैं गाने वो घट्टो घट ड्यूइट गाने भी है तो बीट सोंग हिप हॉप डीजे वो भी गाने है तो हर स्टाइल मैं पसंद है कोई जरूरी नहीं है कि भी सूफी आ यह है कि सूफी जे लोग ज़्यादा पसंद करते पर मैं उदा का मैटर भी ज़्यादा रखना पसंद करता। तो जेडे तुसी कहे थोड़े हुण डुएट सोंग्स भी आ रहे ने, वो किन्ना नाल आ रहे ने? वो फेमस सिंगर ही है ते एक ते सुदेश भैन जी उन्होंने नाल हाँ जी उन्होंने करांगे जेड़ा सोंग आ वो भी बड़ा वधिया गाना होया पिया वा ते बाकी एक दो न्यू सिंगर है कुड़ियाँ ते उन्हां दी वॉइस भी बहुत वधिया हैगी आ उन्हां नाल कर रहे हैं। ते असीं कद तक उम्मीद कर सकते थोड़े जिहड़े नवें गाने ने? बस जी मैं दसना चाहवांगा कि बड़ा टाइम लोगों ने खराब कर दिता तो असी भी बड़ा लोगों लई टाइम खराब किया अपना असी अपने दिलों लगे रहे लोगों लई भी चलो है ना क्योंकि मैं अज यही दसना चाहूँगा लोग जो मर्जी सोचन मेरे बारे पर मैं एक सीधा जिहा बंदा वा मैं जिहदे नाल भी तुरिया दिलों ही तुरिया तो बस ये सीगा कि शायद किस्मत लगा लो तो किस्मत का भी की वो जो धोखा ही करने वाला अगला नहीं चंगा होगा की करा तो बड़ा लोगों का काम किया हूँ अपने लिए करना अपने बच्चों लिए करना होंगे ना कई बार कहते हैं ना कि ठोकर खा खा के बंदा इन्ना पक्का हो जाता कि उन्होंने फिर आस पास का दिखना बंद हो जाता उ हूँ इस करके मैं अपना घर बार छड़ के हूँ बड़ा कहते हैं कि एक त्याग करके ना एक नवी हूँ लॉकडाउन शुरू 2 साल के उस खराब निकल गया हूँ जे परमात्मा ने काम कार चलाया ना हूँ मैं इस करके सारा कुछ न्यू कर रहे हैं बड़ा मेरे घटो घट 50-60 ट्रैक रेडी ने। क्या बात है। तो अजकल वैसे होर नाल की गाने दे नाल नाल कुछ होर जिवें की चल रहे ने? इहदे विच हुण चंडीगढ़ च स्टूडियो लॉन्च कर रहे हैं असी कंपनी लॉन्च कर रहे हैं अपनी तो वधिया तरीके नाल लॉन्च करांगे कि उहदे विच जिदा कोई जि साडे को जिदा हुण सिस्टम हैगा अमेरिका च भी हैगा इधर भी हैगा वा तो उहदे नाल इह है कि मेरे नाल जिहड़े काम कर रहे ने अमेरिका तो हैगे है ना मेरे ब्रदर ही ला लो भी एक फ्रेंड जिहड़ा इन्नी देर तो जुड़िया होवे वो ब्रदर ही हो गया तो वो है तो इधर फिर मैं हूँ चंडीगढ़ लॉन्च किया स्टूडियो तो थोड़े दिनों तक वो सारे के रूबरू होगा वो मैं जिन्हें भी मेरे सज्जन मित्र आ जिन्ने भी सिंगरस मेरे प्यारे ने ते मैं सबनों यही कहांगा कि हूँ हूँ वारी उन्होंने आ बड़ा काम दिता बड़ा प्यार दिता सारियां तो अज उन्होंने मैनू भी सपोर्ट की लोड़ आ तो वो स्टूडियो चाहन मेरे सगों चंडीगढ़ कितने लगाया ता कि जोड़े लोग देखते हैं जो जे नवे मुंडे भी जो गाँव करना चाहते हैं वो थोड़े स्टूडियो तक पहुँच सकन खरड़ खरड़ दे विच कीता सी। किस नाम तो कीता? नाम थोड़े दिन तक लॉन्च करा वो हजे हाँ जी हाँ जी जी तो थोड़े दिन तक है ना सारे पता लग जाएगा जी भाई जिम्मे हूँ तुम है ना गलों जिक्र भी किया कि जिमें बहुत सारे शोज भी करवाए तो आप जो नैसी आप कपूरथला साइड जाने ना तो उत्थे रस्ते जाते हुए आप सड़कों के उत्ते देखते हैं तो होर्डिंग्स के उत्ते बहुत सारी जगह जी जान हीर भाई की फोटो लगी होंगी एज अ मेन ऑर्गेनाइजर तो वो मतलब कि बहुत सारे जो नामी हस्तियां तुम उ बुलाई होंगे ने तो इनिया हस्तियां बुलाने उत्थे तो खुद लिए कदे नहीं किया है कि यार मेरे भी मतलब जो गाने आते हैं सपोर्ट कराया करो थानू नहीं लगता कि शायद उन्होंने सपोर्ट के नाल अज जानहीर होर एक वड्डा ना होंदा तो होर एक वड्डा चेहरा होंदा? देखो जी मैं काफ़ी आर्टिस्ट दे नाल काम किया बड़ा काम दिता भी आ जिदा निंजा जस्सी गिल प्रभ गिल अपने बब्बल राय ज्योति नूरा फिर दूसरा तुसी लगा लो नछत्र भाजी ते सुदेश कुमारी जी बहुत सारे ऐसे नाम नाम याद जी, जी, जी। ते रंजीत बाबा भाजी हो गए ते सारे ना बड़ा मेरा प्यार आ सारे ना कौर भी उन्होंने काम दिता काफ़ी जैसी भी ते इदां दे आर्टिस्ट जिन्ने भी इंडस्ट्री दे हैगे ना वो इस चलो गरीब नूं जानदे जरूर आ सारे ना प्यार आ पर हुण मैं यही चाहवांगा कि जिन्ना ना मेरा प्यार आ मैनूं कुछ नहीं चाहिए बस ये है कि हुण मैं चंडीगढ़ दे विच अपना दामनदार लगा देण लगा ते मैनूं यही आ कि चंडीगढ़ दे विच जिहड़ी मैं हुण एंट्री अपनी कर रहा वा जां है ना असीं काम शुरू कर रहे हाँ उहदे विच सारे आर्टिस्ट मेरा जिहड़ा हैगा साथ देण पूरी सपोर्ट करन ताकि उस ब्रांड नूं जिहड़ा असीं लॉन्च करन जा रहे हाँ अपने बलबीर भाजी फिर अपने हीर भाजी अमेरिका तो
ਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸੱਜਣ ਮਿੱਤਰ ਸਾਰੇ ਹੈਗੇ ਆ ਪ੍ਰਿੰਸ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਅਤੇ ਨਜਰਾਨ ਅਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਉਸ ਬ੍ਰਾਂਡ ਨੂੰ ਸਾਥ ਦੇਣ ਉੱਥੇ ਆਉਣ ਅਤੇ ਬੁਲਾਵਾਂਗਾ ਵੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਵੀ ਦੇਵਾਂਗਾ ਇੱਥੇ ਉੱਥੇ ਆਉਣ ਅਤੇ ਇੱਕ ਚੰਗੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਵਧੀਆ ਕਰਾਂਗੇ ਇਸ ਲੋਕਡਾਊਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚੰਗਾ ਹੀ ਹੋਵੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਔਰ ਬਾਕੀ ਕੰਮ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਚਲੋ ਮਾਲਕ ਦੇਈ ਜਾਂਦਾ ਕੰਮ ਬਾਕੀ ਹੁਣ ਆ ਗਏ ਆ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪੇ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਕਰਨ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਭਾਅ ਜੀ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਸ਼ੁਭਕਾਮਨਾਵਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਨਵਾਂ ਸਟੂਡੀਓ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਖੋਲ ਲਿਆ ਉਹਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਉਹਦੇ ਕੰਮ ਆਵੇ ਅਤੇ ਲੋਕ ਮਤਲਬ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਗਾਣੇ ਲੋਕ ਪਸੰਦ ਕਰਨ ਹੈ ਨਾ ਉਸ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਭਕਾਮਨਾਵਾਂ ਵੈਸੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰੀਏ ਗੱਲਾਂ 'ਚੋਂ ਗੱਲ ਸਾਡੇ ਸ਼ੋਅ ਦਾ ਜਿਵੇਂ ਨਾਂ ਹੈ ਨਾ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਕਦੇ ਮੁੱਕਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ ਅਤੇ ਟਾਈਮ ਹੁਣ ਹੁੰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ ਅਤੇ ਇੱਕ ਗਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਪਤਾ ਕਿਆ ਮਾਹੌਲ ਇੰਨਾ ਸੀਰੀਅਸ ਜਿਹਾ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਹੁਣ ਮੰਨਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਗਾਣੇ ਮੋਸਟਲੀ ਸੈਡ ਹੈ ਪਰ ਮੈਂ ਹੁਣ ਕੋਈ ਸੈਡ ਗਾਣਾ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਸੰਦ ਦਾ ਗਾਣਾ ਸੁਣਨਾ ਦੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਸੰਦ ਦੇ ਸੁਣ ਲਏ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਛੱਡਤੀ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਚਲਾਕ ਬਹੁਤ ਹੋ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਵੈਸੇ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਰੋਮਾਂਟਿਕ ਗਾਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਚਲੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਸੁਣਾਓ ਇੱਕ ਗਾਣਾ ਬੜਾ ਫੇਮਸ ਹੋਇਆ ਮੇਰਾ ਉਹ ਗਾਣਾ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਇਹ ਮੀਆਂ ਬੀਬੀ ਤੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਬੜਾ ਨੇੜੇ ਹੋ ਗਏ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਇੱਕ ਤਕਰਾਰ ਜਿਹੇ ਵਾਲਾ ਗਾਣਾ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਕਹਿੰਦਾ ਯੇ ਅਦਾ ਹੈ ਕਿ ਦਿਲ ਕਾ ਜਲਾਨਾ ਤੁਮ ਰੂਠਤੇ ਹੋ ਹਮ ਮਨਾਤੇ ਹੈ ਭਲਾ ਯੇ ਵੀ ਕਹਾਂ ਕਾ ਪਿਆਰ ਜਾਣੇ ਜਾਣਾ ਅਗਰ ਹਮ ਰੂਠੇ ਤੋ ਪਛਤਾਓਗੇ ਰੋਜ਼ ਤੁਮਕੋ ਮਨਾਨਾ ਪੜੇਗਾ ਜਾਣੇ ਜਾਣਾ ਗੱਲਾਂ ਗੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਰਾਤੀ ਸਾਨੂੰ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਗੱਲਾਂ ਗੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਰਾਤੀ ਸਾਨੂੰ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਕਦੇ ਉਹ ਰੁੱਸ ਗਏ ਕਦੇ ਮੈਂ ਰੁੱਸ ਗਈ ਕਦੇ ਉਹ ਰੁੱਸ ਗਏ ਕਦੇ ਮੈਂ ਰੁੱਸ ਗਈ ਗੱਲ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਬਾਰੂਦ ਦਾ ਢੇਰ ਹੋ ਗਈ ਗੱਲ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਬਾਰੂਦ ਦਾ ਢੇਰ ਹੋ ਗਈ ਕਦੇ ਉਹ ਰੁੱਸ ਗਏ ਕਦੇ ਮੈਂ ਰੁੱਸ ਗਈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਭਾਅ ਜੀ ਗਾਣਾ ਅਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਤਾਂ ਕਹਿਣੇ ਹੀ ਕੀ ਹੈ ਥੈਂਕ ਯੂ ਮੇਰੇ ਗਾਣਾ ਸੁਣੇ ਬਿਨਾਂ ਐਂਡਿੰਗ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਰਨ ਦੇਣੀ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਤਾਂ ਹੀ ਮੂੰਹ ਕਰ ਲਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਸਰ ਤੁਹਾਡਾ ਗਾਣਾ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਆ ਨਖਰਾ ਨਖਰਾ ਜਨਾਨੀ ਦਾ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਜੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸੁਣਾ ਦਿਓ ਤਾਂ ਹਾਂਜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਗਾਣਾ ਵੀ ਆਪਣੇ ਵਰਗਾ ਚੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਕੁੜੀਆਂ ਬਈ ਮੈਂ ਕੁੜੀਆਂ ਵਾਲਾ ਹੀ ਚੂਜ਼ ਕਰੂੰਗੀ ਉਹਲਾ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਰੱਖਿਆ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਨਾ ਕਿਹੋ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਉਹਲਾ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਰੱਖਿਆ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਨਾ ਕਿਹੋ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਇਹ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਕਹਿਣ ਸਿਆਣੇ ਇਹ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਕਹਿਣ ਸਿਆਣੇ ਹੈਣ ਬੰਦੇ ਤੇ ਪਾਰੂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਖਰਾ ਹੋ ਪਹਿਲਾਂ ਨਖਰਾ ਪਹਿਲਾਂ ਨਖਰਾ ਹੋ ਪਹਿਲਾਂ ਨਖਰਾ ਪਹਿਲਾਂ ਨਖਰਾ ਜਨਾਨੀ ਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਨਖਰਾ ਜਨਾਨੀ ਦਾ ਸੋਹਣਿਆ ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਦਾਰੂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਖਰਾ ਜਨਾਨੀ ਦਾ ਸੋਹਣਿਆ ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਦਾਰੂ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਭਾਜੀ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਗਾਣਾ ਹੈ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਭਾਜੀ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਟਾਈਮ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਲੱਗਿਆ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਅਤੇ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਅਤੇ ਦਿਲ ਤੋਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਨਾ ਅਤੇ ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਨਵਾਂ ਸਟੂਡੀਓ ਖੋਲਿਆ ਉਹ ਵੀ ਸਾਰੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਉੱਥੇ ਸਿੰਗਰਸ ਜਾ ਕੇ ਅਪਰੋਚ ਕਰਨ ਅਤੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਗਾਣੇ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਵਾਉਣ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਵੇਂ ਹੋਰ ਗਾਣੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਮਿਲੇ ਆਡੀਅੰਸ ਵੱਲੋਂ ਮੈਂ ਨਵੇਂ ਇੱਕ ਦੋ ਗਾਣਿਆਂ ਬਾਰੇ ਦੱਸਣਾ ਜ਼ਰੂਰ ਚਾਹਾਂਗਾ ਜੀ ਕਿ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਮਕਸਦ ਆ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਨਾ ਅਤੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਕੋਈ 50-60 ਗਾਣੇ ਮੇਰੇ ਰੈਡੀ ਨੇ ਅਤੇ ਬਸ ਹੁਣ ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਈ ਐਸਾ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਜਾਂ ਐਸੀ ਕੰਪਨੀ ਉਹਨਾਂ ਗਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰੇਗੀ ਚੱਕੇਗੀ ਅਤੇ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਲਾਂਚਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬੀਟ ਹਿੱਪ ਹੋਪ ਅਤੇ ਡਿਊਟ ਗਾਣੇ ਸੂਫੀ ਸੈਡ ਰੋਮਾਂਟਿਕ ਸਾਰਾ ਫਲੇਵਰ ਸਾਰਾ ਟੇਸਟ
ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਗਾਣਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੀਤਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਮੀਦ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਬਾਈ 60 ਗਾਣੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੇ ਫਲੇਵਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ ਜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਮੇਨ ਮਾਇਨੇ ਚੀਜ਼ ਰੱਖਦੀ ਹੈ ਰਾਈਟਰ ਕਿ ਰਾਈਟਰ ਚੰਗੇ ਹੋਣੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਣਾ ਮਾਧੋ ਝੰਡੀਆ ਜੀ ਫਿਰ ਸਾਹ ਪਨਗੋਟਾ ਜੀ ਚਰਨ ਲਖਾਰੀ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਮਿੰਟੂ ਹੇਰ ਭਾਜੀ ਅਤੇ ਥੋਨੀ ਗੁਰੂ ਸੁਹਾਈਆ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਲਵ ਯਾਨੀ ਕਿ ਬੜੇ ਰਾਈਟਰ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਗਾਣੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਨੇ ਅਤੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇੱਕ ਗੁਲਦਸਤਾ ਵਧੀਆ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦੋ ਬੋਲ ਸੁਣਾ ਦਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਾਣੇ ਦਾ ਜੀ ਭਾਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਲੋਕ ਮੌਲਾ ਬੜਾ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹ ਮੈਂ ਇੱਕ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਦਿੰਦਾ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਲੈਲਾ ਸਜਦੇ ਕਰਦੀ ਲੈਲਾ ਮਸਜਿਦ ਪੜਦੀ ਲੈਲਾ ਰੰਗਦੀ ਕਾਲੀ ਓ ਲੈਲਾ ਮਜਨੂ ਵਾਲੀ ਲੈਲਾ ਸਜਦੇ ਕਰਦੀ ਲੈਲਾ ਮਸਜਿਦ ਪੜਦੀ ਲੈਲਾ ਰੰਗਦੀ ਕਾਲੀ ਓ ਲੈਲਾ ਮਜਨੂ ਵਾਲੀ ਦੋਵੇਂ ਇਕੱਠੇ ਪੜਦੇ ਗੱਲਾਂ ਗੁੱਜੀਆਂ ਕਰਦੇ ਮਜਨੂੰ ਝਿੜਕੇ ਕਾਜ਼ੀ ਦਿਲ ਜਦੋਂ ਹੁੰਦੇ ਰਾਜ਼ੀ ਇਸ਼ਕ ਜੋ ਅੰਦਰ ਵੜਦਾ ਅੰਨਾ ਜੱਗ ਤੋਂ ਕਰਦਾ ਲੈਲਾ ਮਜਨੂੰ ਚਾਹੁੰਦੀ ਲੈਲਾ ਅੱਖੀਆਂ ਲਾਉਂਦੀ ਹੋ ਇਸ਼ਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੜਿਆ ਸਾਰੀ ਉਮਰੇ ਜੀ ਗਏ ਓ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਬੂਟੀ ਪੀ ਗਏ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਦੀ ਬੂਟੀ ਪੀ ਗਏ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਦੀ ਬੂਟੀ ਪੀ ਗਏ ਓ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਬੂਟੀ ਪੀ ਗਏ ਸੋ ਇਹ ਗਾਣਾ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਭਾਜੀ ਆਮ ਵੈਸੇ ਜੁਗਨੀ ਗਾਣਾ ਹੈ ਨਾ ਬਹੁਤ ਜਿਵੇਂ ਜੁਗਨੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਰੰਗ ਦਿਖਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਹੈ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵਾਰ ਲੈਲਾ ਵੱਖਰਾ ਇੱਕ ਟੋਪਿਕ ਇਹ ਬੜਾ ਵੱਖਰਾ ਇਹਦਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੋਇਆ ਵਾ ਇਹਦਾ ਲਿਰਿਕਸ ਰਾਣਾ ਮਾਧੋ ਝੰਡੀਏ ਦੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਨੇ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਦਾਸ ਨੇ ਗਾਇਆ ਵਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਜਿੰਨੀ ਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਕੀਤਾ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ ਭਾਜੀ ਬਹੁਤ ਅਤੇ ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਦਰਸ਼ਕ ਇਸ ਟਾਈਮ ਇਸ ਐਪੀਸੋਡ ਨੂੰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਇਸ ਇੰਟਰਵਿਊ ਨੂੰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਗਾਣੇ ਸੁਣਾਏ ਭਾਜੀ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਪਸੰਦ ਕੀਤੇ ਹੋਣਗੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹ ਦੁੱਗਣੇ ਪਸੰਦ ਕਰਨਗੇ ਅਤੇ ਹਾਲੇ ਤਾਂ ਭਾਜੀ ਵੈਸੇ ਗੱਲਾਂ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਮੁੱਕਦੀਆਂ ਨੇ ਹੈ ਨਾ ਉਵੇਂ ਗਾਣੇ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਗਾਣੇ ਰੱਬ ਕਿੱਥੇ ਆ ਜਾਂ ਨੈਣ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਗਾਣੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਸੁਣਨੇ ਨੇ ਪਰ ਆਪਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਣ ਅਗਲੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਬੈਠ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਉਸ ਦੌਰਾਨ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਗਾਣੇ ਸੁਣਾਂਗੇ ਹੈ ਨਾ ਸੋ ਆਪਾਂ ਲਈ ਅੱਜ ਦੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਦਿਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣ ਕੇ ਇੱਦਾਂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਸੁਣੀ ਜਾਓ ਇੰਨੀ ਰੂਹਾਨੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਪਰ ਟਾਈਮ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਲਈਏ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸੋ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ ਭਾਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਦਾ ਸਤਰੰਗ ਚੈਨਲ ਦਾ ਅਤੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਸੋ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸੋ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੈਨਲ ਸਤਰੰਗ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦਿੰਦੇ ਰਹੋ ਗੱਲਾਂ 'ਚੋਂ ਗੱਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦਿੰਦੇ ਰਹੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਚੈਨਲ ਸਤਰੰਗ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਓ ਮਿਲਾਂਗੇ ਅਗਲੇ ਐਪੀਸੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਵਿਸ਼ੇ 'ਤੇ ਗੱਲ ਜਾਂ ਮਿਲਾਵਾਂਗੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਦਿਓ ਆ ਗਿਆ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ